सुनो जंगलों, तुम्हारी दुर्दशा देखकर मैं हैरान हूं। जो लोग पेड़ लगाने की बात करते हैं वही शहर के सौंदर्यीकरण की भी बात करके बेरहमी से तुम्हारे अस्तित्व पर कुल्हाड़ा चलवाते हैं। एक समय था जब जब मैं अपलक तुम्हें निहारता था। तुम भाव विभोर होकर मदमस्त हवाओं के संग हटकेलियां करते थे, इतराते थे, इठलाते थे। तुम्हें खुश देखकर मैं भी खुश हो जाता था। पर अफसोस, अब तुम हताश, निराश, उदास और मुंह लटकाए खामोश खड़े रहते हो। मैं सुन सकता हूं तुम्हारे मौन को, महसूस कर सकता हूं अंतर मन की वेदना को। तुम अपने अस्तित्व को लेकर चिंतित और भयांकित रहते हो, यही सोच करके कि लालची और स्वार्थी इंसान तुम्हारे अस्तित्व को नष्ट करने पर तुला है। पहले तुम्हारा कुनबा दूर दूर तक फैला था। तुमसे खेत और खलिहान जुड़े हुए थे, लेकिन स्वार्थी मनुष्य ने अपनी सुख सुविधाओं की खातिर तुम्हारे कुनबे को काफी हद तक खत्म करके रहने के लिए ऊंची ऊंची अट्टालिकाएं, बड़े बड़े होटल्स, शॉपिंग मॉल्स, बड़े बड़े अस्पताल, कॉलेज खड़े कर लिए हैं। इसलिए अब तुम्हें भी यह डर सताने लगा है कि जल्दी ही तुम्हारा अस्तित्व भी मिट जाएगा और तुम्हारी जगह ऊंची ऊंची इमारतें खड़ी हो जाएंगी। यही दुख तुम्हें सालने लगा है, इसीलिए तुम मौन रहते हो। मैं मानता हूं कि तुम प्रकृति के रक्षक हो, तुम प्राणवायु के सर्जक हो, पर्यावरण के रखवाले हो और पोषक हो। तुम ही पशुओं के आश्रयदाता हो, पर्वतों के भाग्य विधाता हो। तुमसे ही नदियां हैं, तुमसे ही मौसम है। पर अफसोस मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि मैं कुछ भी नहीं हूं। निरीह और असहाय तुच्छ सा प्राणी हूं। मैं पूंजीपतियों, उद्योगपतियों और दबंगों से लड़ने में असमर्थ हूं। मैं बेवश हूं।